तो यार मेरी बाइक जो है टोटली मैंने चला दी लगातार 210 किलोमीटर। एंड इसकी हालत देखोगे ना भाई तुम, बिल्कुल बेचारी की खस्ता हालत हो चुकी है, बिल्कुल कबाड़ी की तरह। तो आखिर से मतलब क्लोज आ रहा है, एक मिनट साइड ले लेता हूँ मैं। बड़ी सफाई से हमने टर्न लिया, बिकॉज मैं रेस तो दे नहीं रहा हूँ भैया, सस्ता ब्लॉग कर रहा हूँ, बेइज्जती मत करना कमेंट में। तो अब मैंने होंडा एजेंसी में गया था, बट यार तेरी माँ की आँख बनने के दिन में चादर मोद। तो भाई मैं एक्चुअली आपको बताता हूँ, एक सेकंड। तो भाई साफ कर लो कैमरा भैया। तो पहले मैं होंडा एजेंसी में गया, वो कह रहे आप दूसरे मनुष्य हो जो हमारी एजेंसी में आए हो। मेरी माँ का भोसड़ी के कह रहा आप दूसरे इंसान हो जो हमारी एजेंसी में आए हो, जो कह रहे हो कि चेन ल्यूब कर दो हमारी मेरी बाइक की। हमारे पास स्प्रे नहीं है भैया। मैं गया यार, फिर उसके बाद मैं गया बजाज में स्प्रे ख़त्म हो रही थी। तो फाइनली मैं TVS एजेंसी में आया हूँ, देखते हैं ये ल्यूब करेगी नहीं करेगी हमारी बाइक की चेन। कज़ बारिश बहुत ज़्यादा हो चुकी है मित्र, और चेन की बैंड बच चुकी है मेरी की, सूख चुकी है, जर पकड़ चुकी है, वाइब्रेट आ रही है बाइक में, टोटल देते भारी फील हो रहा है एकदम। ये चेन की हालत हो रही है बिल्कुल सूख गई है भाई, चेन गर्म हो चुकी है चल चल के, चेन भी पकड़ गई है। तो चलो फिलहाल देखते हैं बाइक की अंदर हालत, दिखाता हूँ आपको अपनी बाइक की। बेचारी बहुत गंदी होती है। चलो फिलहाल TVS में देखते हैं क्या दया करेंगे मेरे ऊपर। खराब कर दिया झांटुओं ने मेरा। आपकी होंडा की बाइक, हम TVS वाले हैं, होंडा में नहीं करें। मैं क्या होंडा की दुश्मनी है क्या तुम्हारी? हैं क्या बिगाड़ दिया तुम्हारा होंडा ने? जब तुम्हारे भाई ने तहलका मचाया एजेंसी में, तो एक फरिश्ता निकल कर आया और बोला ये तो चूतियाँ हैं, हम करेंगे स्प्रे, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो स्प्रे कराता हूँ जाके। 2000 years later. तो भाई फाइनली हमने अपनी चेन ल्यूब करा ली। अब देखते हैं, थोड़ा हालत में अभी सुधार है यार, ठीक है, क्योंकि मेरी चेन भी ख़राब हो रही है वजह दिस। और इसकी वॉशिंग भी करा ली मैंने सिंपल पानी से, ठीक है यार। मानते हैं भैया TVS वाले भी, भाई हाँ होंडा की बाइक है। बंदा कह रहा, आपस में बात कर रहे वर्कर, कहते ऐसी बाइक तो तेरे पूरे शोरूम में ना खड़ी जितनी पावर इसमें है। भाई ये तो है A149 cc में 7.5 bhp पावर, ये तो है, कहाँ मिलेगी। चलो फाइनली सूरज भी थोड़ा बहुत दिख रहा है मुझे, दोबारा गंदी हो तो जाएगी वैसे, पर चलो यार जो है ठीक है। अब देखते हैं चेन में कैसा रिज़ल्ट आया स्प्रे का।